मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो। तो हम भाई आए हुए हैं खेत की तरफ। तो भाई हम लोगों को आप दिखाते हैं। देखिए भाई, खेत का कितना हरा भरा नज़ारा है। तो एक छोटा सा ब्लॉग बना के भाई डाल रहे हैं यूट्यूब पे। तो भाई आप लोग सपोर्ट करिए भाई, और सब्सक्राइब करिए, और वीडियो को लाइक और कमेंट। देखिए किधर भी दिखाते हैं और भी खेत। देखिए एक ये है हरा भरा नज़ारा खेत का भाई, और ये देखिए छोटा सा ब्लॉग भाई। तो आप लोग लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब करिए, और हमें सपोर्ट करिए यूट्यूब पे भाई। अभी सभी लोग यूट्यूब भी हमने चालू कर दिया है, तो आप लोग सपोर्ट करिए और फॉलो करिए। इंस्टाग्राम में सौरभ नाम से आईडी है, और यूट्यूब पर भी है, और फेसबुक पर भी है। तो आप लोग जाकर भाई कमेंट और लाइक सब्सक्राइब सब लोग करिए, और सपोर्ट करिए भाई। वीडियो को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है दोस्तों, गुड मॉर्निंग।